आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में। देखिए दोस्तों, आज ये गाड़ी हमारे पास आई है, होंडा अमेज है। इसमें मिसिंग की दिक्कत आ रही थी। मिसिंग का जब हमने चेक किया तो इसमें मिसिंग का मिसफायर का साइन आ रहा था। तो अब हमने इसमें चेक किया है। देखिए दोस्तों, ये कॉइल है, इसका मिसिंग आ रहा था। हमने सबसे पहले इसका प्लग वगैरह चेक किया है और ये इसका कॉइल भी चेक किया। तो दोस्तों, इसका जो देखिए कॉइल का जो फेस दिख रहा होगा आपको, सारी दोस्तों पीछे शोर आ रहा है क्योंकि थोड़ा काम वगैरह लगा हुआ है गाड़ियों का। ये देखिए दोस्तों, ये इसका कॉइल है। तो दोस्तों, इस वजह से भी प्रॉब्लम आती है। ये देखिए, यहाँ से इसका फेस थोड़ा गंदा हो चुका है ये, और इसका जो प्लग वगैरह हमने देखा तो ये भी थोड़ा गंदा हुआ था। इसमें मतलब कि कार्बन जैसा जमा था यहाँ पे। अभी हमने थोड़ा क्लीन किया है। ये ज़्यादा था, इसमें गंद की प्रॉब्लम ज़्यादा थी। हमने इसको साफ़ किया है और इसको ये